तो इस वीडियो में अपन बात करते हैं कफ की। अगर कोई पर्सन है जिसमें खांसी होती है और साथ साथ में उनके नोज ब्लीड होनी शुरू हो जाती है, जैसे ही खांसी होगी और नाक में से खून आना शुरू हो जाता है, तो अगर ऐसी कंडीशन हो रही है तो दोस्तों उसमें काम आने वाली एक बहुत ही बेहतरीन होम्योपैथिक मेडिसिन है इपेकुआना। इपेकुआना या इपेकॉक 30 की 4 ग्लोब्यूल सुबह, 4 ग्लोब्यूल दोपहर और 4 ग्लोब्यूल शाम को कुछ दिनों के लिए लेते हैं तो खांसी के साथ में जो नोज ब्लीड की जो शिकायत है वो पूरी तरह से क्योर हो जाएगी। थैंक यू।